हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बताऊंगा आपको कि नॉन मैकेनिकल और मैकेनिकल कीबोर्ड कौन सा कंपैटिबल है हमारे लिए गेमिंग और नॉन गेमिंग के लिए। अंडर $50 के होंगे। हमारे पास जो पहला कीबोर्ड है वो रीड्रेगन का है K582 Sorara RBG लाइट्स के साथ। ये आता है 6 RBG थीम्स के साथ आता है। इसमें लाइटनिंग मूड्स होते हैं अलग अलग किस्म के, और ये एग्रोनॉमिक डिजाइन के साथ आता है, जिसके अंदर आपको इसको मैकेनिकल फील मिल जाती है। उसकी की और की स्ट्रोक्स इसके हैं 0.6 मिलीमीटर के हिसाब से इसकी की स्ट्रोक्स लगा गए हैं। 12 मल्टीमीडिया शॉर्टकट्स के साथ आता है ये एंटी घोस्ट कीज। इसके अंदर 6 आरबीजी थीम्स लाइट्स हैं और 12 ब्लैक लाइट्स मॉडल्स लगे हुए हैं। 4 एलईडी ब्राइटनेस लेवल आते हैं इसके अंदर, जो आप इसको एडजस्टेबल पल्सिंग रेड एलईडी लाइट्स कहते हैं। कनेक्टर ये गोल्डन प्लेट यूएसबी के साथ आता है। इसका कीबोर्ड साइज 7.4 बाय 6 बाय 1.7 इंचेस है और इसके अंदर की 104 कीज होती हैं। इसके अंदर मटेरियल ये ABS मटेरियल का बना हुआ होता है। इसका इंटरफेस USB पोर्ट में आता है कि लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी जो आपको सही लगे वो आप अपने हिसाब से विजिट करके देख सकते हैं। जो नेक्स्ट कीबोर्ड आता है वो भी रीड्रेगन का K556 RBG लाइट्स के साथ आता है। ये भी RBG लाइट्स के साथ आता है। इसके भी ये भी काफ़ी सिमिलर है अपने पिछले मॉडल से, लेकिन मैं आपको इसके बारे में बताता चलूँ। इसमें भी 3 बैकलाइट्स हैं, 18 बैकलाइट मूड्स मॉडल्स हैं इसके अंदर, जिसमें 4 LED ब्राइटनेस लाइट लेवल आते हैं, जिसके साथ इसके साथ मल्टीमीडिया कीज। इसमें नेक्स्ट कीबोर्ड है वो है मार्वो का KM400 गेमिंग कीबोर्ड, जो आता है माउस के साथ और लार्ज माउस पैड के साथ। इसमें 114 कीज हैं, 10 मल्टीमीडिया की के साथ जो एंटी घोस्टिंग कीज हैं, और 90 कीज हैं इसकी रोल ओवर सपोर्ट के साथ। LED लाइट्स हैं रेड ब्लू पर्पल, और इसके अलग अलग शॉर्टकट्स दिए हुए हैं अलग अलग मूड के हिसाब से। और माउस आता है इसके साथ जो कि ऑप्टिकल सेंस है, और इसके अंदर 7 कलर आते हैं और इसके अंदर 6 बटन है। जो हमारा नेक्स्ट कीबोर्ड है वो फ्लैग पावर का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है, जो 10 LED बैकलाइट के साथ आता है। इसकी स्टैंडर्ड कीज 104 हैं, एंड की रोलर सपोर्टेड है। ये की स्विचेस हैं इसके, और ये USB इंटरफेस के साथ आता है। इसमें रेनबो कलर्स लाइट हैं, RBG लाइट जिनको आप कहते हैं। इसमें अलग अलग तरह की आपको सेटिंग करके एडजस्ट करके आप उसको ब्राइटनेस कम कर सकते हैं। ये जितने भी मैंने अभी आपको कीबोर्ड बताई ये सारे मैकेनिकल कीबोर्ड्स थे। वो इन सब के प्राइस मैं आपको नीचे मेंशन कर दूंगा और उन सब के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत भी हेल्प मिली हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि इनमें से आपको कीबोर्ड कौन सा अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए के साथ। अल्लाह हाफिज़।